देखिए फ्रेंड, ये सर्दी में लगाने के लिए तेल है। सर्दी में क्या लगाने के लिए, जुकाम खांसी के लिए तेल बना रहे हैं। इसके जो जो इसमें इंग्रेडिएंट्स पड़े हैं वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूँगी। ठीक है, तेल हमारा बन के रेडी हो गया है। इस तेल में अजवाइन, लहसुन, हींग और लौंग ये सब डाला हुआ है। ये सर्दियों में जुकाम खांसी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। जब भी आप धूप में बैठिए तो अपने हाथों पैरों में चेस्ट पर अच्छे से लगा के धूप में बैठ जाइए कुछ देर, तो जुकाम खांसी आपका बिल्कुल ठीक हो जाता है। पहले लोग बच्चों